अरे राज, कहाँ चले इतनी सुबह सुबह तैयार शैयार होकर? अब अच्छे स्कूल ढूंढना है मुझे अपने बेटे जतिन के एडमिशन के लिए, तो घर से जल्दी तो निकलना ही पड़ेगा। तुम तो जानते हो कई चक्कर लगाने के बाद जाकर कोई अच्छा स्कूल हाथ लगता है। तुम बेकार ही इतनी भागा दौड़ी कर रहे हो राज। अपने शहर में इतना बेहतरीन स्कूल है तो सही, लिटिल इंटरनेशनल स्कूल। ऐसा क्या खास है इस स्कूल में? अरे भाई, अपने फिरोजाबाद शहर का सबसे अच्छा स्पोर्ट्स डे फंक्शन इन्होंने ही तो ऑर्गेनाइज करवाया था, और साथ ही इनकी न्यू विंग भी ओपन हो गई है, और कुछ टाइम में इनका न्यू प्लेग्राउंड भी ओपन होने जा रहा है। और तो और ये प्रतिष्ठित हैं अपनी स्मार्ट क्लासेस, एक्सीलेंट टीचिंग स्टाफ, बेहतरीन सिक्योरिटी, बेटर टीचिंग मेथड्स और ट्रांसपोर्टेशन के लिए। अब जब लिटिल इंटरनेशनल स्कूल है तो किसी और स्कूल में एडमिशन क्यों लेना? थैंक्स आयुष, मैं आज ही जाकर इनसे एडमिशन के लिए बात करता हूँ। हाँ बिल्कुल, आज ही विजिट करो लिटिल इंटरनेशनल स्कूल ऑपोजिट MG गर्ल्स इंटर कॉलेज, देवनगर रोड, फिरोजाबाद, या इन्हें कॉल करो 7417341131 पर, या व्हाट्सएप करो 9870857575 पर। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कोमल गुप्ता। आपका अपना 9 साल पुराना सबसे भरोसेमंद नंबर 1 न्यूज चैनल वॉइस टीवी यूपी और हमारा नया चैनल वी भारत में आपका बहुत स्वागत है। खबरें सबसे तेज और सबसे पहले देखने के लिए वी भारत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए खबरों की तरफ चलते हैं। यह खबर है फिरोजाबाद। राउरकेला उड़ीसा से फतेहगढ़ लुधियाना जा रहे यात्री की ट्रेन में तबीयत खराब हो गई। सूचना पर आरपीएफ ने यात्री को जिला अस्पताल भिजवाया। बता दें, पूरा मामला टूंडा रेलवे स्टेशन से जुड़ा हुआ है। मुरी एक्सप्रेस में यात्रा कर रहे एक यात्री की अचानक ट्रेन में तबीयत खराब हो गई। इसकी जानकारी मिलने पर आरपीएफ टूंडला ने ट्रेन को अटेंड किया और आरपीएफ इंस्पेक्टर अमित चौधरी ने बताया कि यात्री को एम्बुलेंस द्वारा उपचार के लिए जिला अस्पताल भिजवाया है। फिलहाल उस यात्री के साथ में उसके परिजन भी आ गए थे। क्या दिक्कत हो गई सर? अपने आप गिर गया। किस जगह पे? सीट पर सोया था। तो कहाँ से आ रहे थे और कहाँ जा रहे थे? कौन सी ट्रेन से? राउरकेला से आ रहे हैं, फगवाड़ा जा रहे हैं। कहाँ से आ रहे थे? फगवाड़ा। कौन सी ट्रेन से? जम्मू तवी से। तो टूंडला स्टेशन पे ये गिर गए स्टेशन? नहीं, अंदर ही ट्रेन में। अशोक कहाँ ले जा रहे हो आप? हॉस्पिटल ले जा रहे हैं। दीदी कहाँ हो तुम? लोग अपॉइंटमेंट के लिए लेट हो रहे हैं, तो जल्दी करो। सॉरी यार, लेट हो गया। क्योंकि 5 बजे की अपॉइंटमेंट थी और हम लोग फिर से लेट हो गए। अब हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जा। माँ बनना दुनिया का एक खूबसूरत एहसास है। इसका ख्याल रखने के लिए 9 महीने आपको कंप्लीट केयर देने के लिए आ गया है उम्मा प्रेगनेंसी केयर। उम्मा आपका और आपके बच्चे का पूरा ख्याल रखेगा। आप घर बैठे भी हमें संपर्क कर सकते हैं। 24/7 आपकी सुविधा, हमारी संतुष्टि। बस कॉल कीजिए 8954000174 पर। देखा, मैंने कहा था ना। रात 29 साल पहले हमने फारूक आजम प्राइमरी स्कूल की शक्ल में इल्म की जो शमा रोशन की थी, वो आज मौला अली इंटर कॉलेज, फारूक आजम हाई स्कूल, सिद्दीक अकबर जूनियर हाई स्कूल और MA पब्लिक इंग्लिश मीडियम स्कूल की शक्ल में तालीम की रोशनी बिखेर रहे हैं। मौला अली इंटर कॉलेज को पहले से ही साइंस, कॉमर्स और कला वर्ग में इंटरमीडिएट तक मान्यता हासिल है। इस साल MA पब्लिक इंग्लिश मीडियम स्कूल में 9th क्लास इंग्लिश मीडियम से शुरू हो चुका है। हमारा बेहतरीन रिजल्ट ही हमेशा से हमारी पहचान रहा है। AMU, जामा मिलिया और मुल्क की कई अहम यूनिवर्सिटीज में नाम रोशन करने वाले तलबा ही हमारी पहचान है। बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए अपने बच्चों को जल्द दाखिल कराएं। सिर्फ मेहनत और ईमानदारी से पढ़ने वाले तलबा ही दाखिला कराएं। वक्त और पैसे की बर्बादी करने वालों के लिए हमारे इदारों में कोई जगह नहीं है।
याद रखिए, झूठे वादों और सस्ते नारों का हमने कभी सहारा नहीं लिया। महात्मा गांधी सेवा एवं शिक्षण संस्थान द्वारा संचालित महात्मा गांधी टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज, पता ढोलपुरा रोड निकट MGM ढोलपुरा स्कूल फिरोजाबाद। DLED में प्रवेश हेतु शीघ्र ही संपर्क करें। प्रमुख विशेषताएं: गुणात्मक प्रशिक्षण प्रदान करना, विद्यालय से प्रशिक्षित अधिकतम प्रशिक्षुओं ने CTET एवं UPTET पास किया, अनुभवी प्रशिक्षकों द्वारा प्रशिक्षण प्रदान करना, कंप्यूटर लैब एवं लाइब्रेरी की सुविधा, कमजोर प्रशिक्षुओं पर विशेष ध्यान, अतिरिक्त कक्षाओं का संचालन। सहयोग के लिए संपर्क करें श्रीमती जय श्री रीना रानी, कार्यवाहक प्राचार्य, मोबाइल नंबर 8630714228 और कार्यालय अधीक्षक अमित वर्मा, मोबाइल नंबर 8077122181। रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख अब 25 जुलाई हो गई है। छात्राएं विद्यालय से भी रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं जो निःशुल्क है। यूपी द्वारा यूपी DLED में 2022-23 में एडमिशन्स हो रहे हैं, रजिस्ट्रेशन चालू है, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रशिक्षु ध्यान दें और इस पर रजिस्ट्रेशन कराएं। जो बच्चे कॉलेज से रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं उनको हम यहाँ पे निःशुल्क रजिस्ट्रेशन कराने की सुविधा देंगे।